देखो भाई, ये ट्रैक्टर बिना चाबी के, बिना ड्राइवर के स्टार्ट हो गया अपने आप। ये देखो भाई, ये बाइक भी डैमेज हो गई है और साइकिल भी डैमेज हो गई है। अब ये बंदा घबरा गया बेचारा कि करूं क्या। ऐसा भी होता है क्या दोस्तों? कमेंट में बताना कि बिना ड्राइवर और बिना चाबी लगाए ट्रैक्टर स्टार्ट हो जाता है। अब ये भाई गया कुछ देखने कि बंद कहाँ से करूं। ये लो जी, शीशा भी तोड़ दिया। और तेरी तो भाई शोरूम में घुस गया भाई और रुक ही नहीं रहा। ये भाई अब ब्रेक दबाएगा देखो इसकी, तब जाके ट्रैक्टर कहीं रुकेगा। रुकने का मतलब ब्रेक लगा रखी है, स्टार्ट अभी भी है ट्रैक्टर। ये भाई ने थोड़ी समझदारी दिखाई और दीवार अड़ गई तो ट्रैक्टर रुक गया। अगर दीवार नहीं अड़ती तो ये ट्रैक्टर पूरा अंदर घुस जाता और भी नुकसान होता। अब जिसकी बेचारे की बाइक थी उसका भी 8-10 हज़ार रुपये का नुकसान हुआ। बाइक का शीशा भी 20-25-30 हज़ार रुपये का नुकसान हुआ है। चलो जी, मौके पे पुलिस पहुंची है। अब पुलिस भी हैरान थी कि ये स्टार्ट कैसे हो गया, हुआ क्या ऐसा। ये बिजनौर यूपी की है न्यूज़, ये जो आपके साथ मैं साझा कर रहा हूँ। आप कमेंट में बताइएगा कि ऐसा होता है क्या। इसकी लास्ट में इलेक्ट्रिक की तार निकाली गई, कहीं काटी गई, तब जाके ट्रैक्टर रुका। नीचे देखो कांच ही कांच। हद होगी भाई। ये वो समय चल रहा है कि कुछ भी हो सकता है, कभी भी कुछ भी। वाह मेरे भाई वाह। और जिसका ट्रैक्टर है वो बेचारा सामने ही नहीं आया। चलो थैंक यू जी आप सबका वीडियो देखने के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ कमेंट कीजिए।